आई एम श्रुति गोइनका. आई एम प्रेजेंटिंग माई सोलो शो इन नेहरू आर्ट गैलरी एंड इट्स बीन अ प्लेजर टू हैव माई सोलो शो ओवर हियर. सो आई गिव अ लिटिल डिटेल अबाउट माई शो. माई शो थीम इज आत्मबोध विच मीन्स अ जर्नी विद इन. सो ओवर हियर इन द एग्जिबिशन ईच एंड एवरी पेंटिंग हैज सम कनेक्शन टू योर सोल, टू योर लाइफ, हाउ यू सी योर लाइफ. If you will see your life with a positive aspect, everything will be positive. The every painting shows that I can see. Every painting shows that aaj mere piche jo painting lagi hai, this is Gautam Buddha sitting in Vajradhara mudra, which means when he sat in this mudra he attained enlightenment. So basically the force of enlightenment, once you go into that mode, your soul is free from any kind of bondage. There is no bondage. There is no positive, no negative. आपको किसी चीज़ से कोई फर्क नहीं पड़ता है. The entire show is about that only. The journey you take within you, with you, for you. Good. Thank you. 5th of April, I request you all to please come again with your friend and family and support and come and see the show. Thank you. Beautiful journey of soul and life. I really appreciate the work of Shruti. And wish her all the best for the exhibition which is displayed over here. I like two paintings particularly, one of the door which opens on the two faces of the door, and another one is the Nirankar. These are the two paintings which I loved the most amongst the collection. I wish her all the best. Thank you, sir. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. The very best. I mean, what she said now about Atmabodh, the journey is always within. The positiveness you bring out and how you carry people along with you towards a positive life and how you inspire others. Is the life is about being grateful for whatever we have been blessed upon. Be magnanimous, be a kind-hearted soul, and be a compassionate, carrying everybody along and making it a positive journey and inspiring people to we hold a very major responsibility towards our planet. And we have been so blessed with so many privileges which we take for granted. So I would say that be grateful to life, be grateful to your parents, be grateful to your friends, be grateful to all the blessings you've been blessed upon. And I think your paintings depicted very well, and I really wish you both the very best. I've seen Suraj's journey, and I'm very happy that he's traveled so far. And I'm glad to be his friend. Thank you, sir. I think Shruti Goenka's show is a wonderful show. She's done it from the heart, with passion and understanding of each painting. It's a very nice show. Yes. Thank you. शो देखने के लिए हम लोग शूट छोड़ गए, just because कि इनकी पेंटिंग्स इतनी अपीलिंग है कि मन नहीं किया गया कि शो मिस किया जाए. और मेरे मन से जो बात निकली है कि इन्होंने जो पॉजिटिव मैसेज अप्रोच पेंटिंग के थ्रू दिया है, जो लाइफ को लेके है पेंटिंग के थ्रू, दैट इज इनक्रेडिबल. एक्चुअली मैं बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल नहीं हूँ आर्ट में, बट जैसा कि मैंने पेंटिंग्स को जब मैंने देखा तब आई रियलाइज्ड कि बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हैं. एक नॉर्मल इंसान भी इस पेंटिंग्स को समझ सकता है. प्लस जो पॉजिटिविटी श्रुति जी ने अपने पेंटिंग्स में डाली है, जो पैशन, मेहनत, सब कुछ आपको दिखता है. इट इज़ नॉट ईजी. सब आर्टिस्ट इतने मतलब ग्रेटफुल नहीं होते हैं. एंड आई एम रियली हैप्पी एंड आई एम विशिंग श्रुति ऑल द वेरी बेस्ट. मे यू अचीव हाइट्स, मे यू रीच एज मेनी. थैंक यू सो मच. बेस्ट विशेस टू मैम एंड सुरेश भाई. थैंक यू थैंक यू सो मच. इन्होंने छोड़ी है, मेरी नहीं थी. आपका टाइम निकालने के लिए एंड देन गिविंग सच अ पॉजिटिव फीडबैक, इट्स ऑलवेज एन आर्टिस्ट इज ऑलवेज क्रेविंग फॉर अप्रिसिएशन. आप एक आर्टिस्ट हैं अपने तरह पे और हम एक आर्टिस्ट हैं, तो वो एक भावना जो कनेक्टेड है, इसलिए शायद हम लोग यहाँ पे. एब्सोल्युटली. थैंक यू. थैंक यू. पेंटिंग बनाई है, आपकी पेंटिंग खेल लगी. नमस्कार, मेरा नाम रामजी शर्मा है और बड़ा खूबसूरत एक माहौल बना हुआ है. और थैंक यू श्रुति. थैंक यू सर आने के लिए. थैंक यू सूरज, जो आपने मुझे इस लायक समझा कि भाई आप आएँ. तो मैंने सोचा भाई ये कलाकार की मदद करनी चाहिए. तो देखिए क्या होता है, आर्ट एक जर्नी है.
ऐसा नहीं है कि एक दिन में सब कुछ होता है, तो आप जितनी जर्नी करेंगी उतना सुंदर आपका निखार आएगा जीवन में। तो मेरी शुभकामना है श्रुति, आप मेहनत करो। थैंक यू सर। और ये नहीं सोचना कि क्या होगा, यह एक प्रार्थना है, पेंटिंग एक प्रार्थना है। वो प्रार्थना कब कबूल हो जाएगी ये आप नहीं जानती, लेकिन आपको वो साधना करती रहनी चाहिए। और जिस तरह आप ईश्वर पर आस्था रखती हैं, उसी तरह अपने पेंटिंग, अपनी मेहनत, अपने कर्मों पर आप विश्वास रखें, सफलता ज़रूर मिलती है। लेकिन कर्मों से आप बेईमानी नहीं करना, तो मेरे हिसाब से आप ईमानदारी हर जगह करें जी, और कभी होप अपना नहीं खोना। तो मेरे हिसाब से आपने बड़ी मेहनत किया है और आप ऐसे करते जाएं, और मेरी शुभकामना है। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच, ऑल द बेस्ट। थैंक यू, थैंक यू। बस समय आ रहा है, जल्दी आ रहा है, बुलाऊंगा आपको, बुलाऊंगा श्रुति को भी बुलाऊंगा, सबको बुलाऊंगा। मैं राकेश आप क्या कहेंगे? इनसे मैं पहली बार मिली हूँ, मिलके मुझे बहुत अच्छा लगा। और इनसे आज मिलने के बाद पता चला हम पड़ोसी भी हैं, तो जितने हम दूर थे मिलने से पहले उतने करीब आ गए मिलके। बहुत ही इज़ फ्रॉम गोरखपुर, आई एम फ्रॉम बनारस, तो हम तरह हर तरह से पड़ोसी हैं। तो इनसे मिलके बहुत अच्छा लगा, और जितने सीनियर आर्टिस्ट मिलते हैं उन सब से मुझे इंस्पिरेशन मिलती है, और आप बहुत मज़े ले रहे हैं। यू आर वेरी गुड लक। इनकी पेंटिंग्स मैंने ऑब्जर्व की, इनमें बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी और स्पिरिचुअलिज्म है, तो ये जहाँ भी जाएंगी वो गुड लक देंगी। तो विशिंग यू गुड लक। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस। थैंक यू जी। मेरे काफ़ी करीब मित्र हैं, और इनके काम मैं ताज में देखे थे, उसके बाद में उनको मैं ही सजेस्ट किया था कि शो करें तो सोलो कीजिए, और आपका काम जो है, आपका शैली अच्छा है, और लगता नहीं कि कोई जेन्युइनली कोई लेडीज़ ने काम किया, ऐसा लगता है ये जेंट्स का काम। बहुत स्ट्रोक जो है ना बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो मुझे अच्छा लगता है इनका काम को, मैं दीवाना हूँ। तो मैंने बोला कि इनको शो कीजिए सोलो, तो ये शो आज सक्सेस होना चाहिए, क्योंकि इनका हर एक काम अलग अलग शैली में बना हुआ है। बहुत अच्छा लगा। थैंक यू सर, आने के लिए। थैंक यू। कहाँ से आया? सो बेसिकली आई एम नॉट अ स्पिरिचुअल पर्सन, बट मुझे लगता है कहीं मेरे सबकॉन्शियस माइंड में वो स्पिरिचुअलिटी है जो मैं अपने कैनवस पे उतारती हूँ। मैं बिलोंग करती हूँ, मेरे फादर बनारस से बिलोंग करते हैं, तो ये जो आरती के सीन्स हैं ये मेरे लाइव वहाँ जाके खुद के कैप्चर किए हुए हैं, खुद के कैमरा से कैप्चर किए हैं, और फिर मैंने इनको पेंटिंग के अंदर कन्वर्ट किया है। श्रुति जी ने बुद्धिज्म सब्जेक्ट्स को बहुत अच्छे से दर्शाया है, और बहुत वाइब्रेशन बहुत अच्छे दे रहे हैं पेंटिंग्स, और उनके लिए मेरी बहुत शुभकामनाएं। थैंक यू मैम, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच, ट्रूली एक्सेप्शनल हर वर्क इज। श्रुति इज ट्रूली एक्सेप्शनल, हर वर्क इज अमेजिंग, आउट ऑफ द वर्ल्ड। We appreciate our day and night. That's all we can do, but it's worth visiting. I think everybody should once come and visit the exhibition for sure. Yeah, and I think मुझे लग रहा है मैं भी इस journey की part हूँ. Since COVID, she's been struggling to put up a show, and I'm really happy from the bottom of my heart to see her excel like Thank this. Thank you so much. Yeah. Great work. So needless to say, very inspiring. All the best. Very, very positive vibes from each and every painting. So all the best to Shruti. Thank you. And Vishal, जो इसका backbone है, उसके लिए तो क्या कह रहे हैं? सबने देखा होगा Vishal का effort. Please Vishal, आप हमें join कर सकते हैं. Why किसे बनता है? The main. He's actually the silent hero of the movie. Yeah, he's the silent hero. Yeah. Shruti का. देखिए, तारीफ मेरी क्यों हो रही है ये तो मुझे पता नहीं, बट मैं ये जरूर कहना चाहूँगा कि मैंने श्रुति को हर पेंटिंग पे काम करते देखा है, और जब वो हर पेंटिंग में काम करती है तो वो उसमें खो जाती है, और उसके हर पेंटिंग उसके लिए एक मेडिटेशन की तरह है। मैं उसके पेंटिंग के अंदर में कुछ कुछ कमी निकालता रहता हूँ, और वो उसको करेक्ट करती रहती है। तो ऐसा नहीं कि मैं इसमें उसका कोई लाइमलाइट लेना चाह रहा हूँ, बट ये है कि शी इज़ ओपन टू आइडियाज़, उसके अपने थॉट है, बट शी इज़ वेलकमिंग फॉर आइडियाज़, एंड इसीलिए आपको इतनी वैरायटी दिखेगी यहाँ पर, क्योंकि शी कीप्स ऑन, जहाँ भी जाती है वहाँ से कुछ एब्जॉर्ब करती है और उसको फिर अपने कैनवस पे उतारती है। देखिए ये तीन देवियाँ हैं।
देखिए मैं ज़्यादा कुछ बोल नहीं सकता क्योंकि देवी के प्रकोप से भी डर लगता है तो इनको नमन करके बस आशीर्वाद लेता रहूँ। मैं ये कहना चाहूँगा कि ये सबने काफ़ी अच्छी बातें बोली कि पेंटिंग में सारी पॉजिटिवनेस है, ये है, पर ये जो बनी है, ये बनने में जो टाइम लगा है वो कम से कम उनकी 3 साल की मेहनत है। तो ये जब मेरे पास आए थे पेंटिंग के सारी डिटेल लेके, तो मैंने ये पेंटिंग देखी और देखने के बाद मुझे ऐसा लगा कि ये 3 साल की मेहनत है और जो भी देखेंगे वो 1 सेकेंड में देख के उनके बारे में प्रिस्क्रिप्शन बनाएंगे कि पॉजिटिवनेस है बस, पर ये उनकी मेहनत कितनी है वो भी देखने की ज़रूरत है हमें। तो ये मैंने बहुत अच्छी तरह से उनको निहारा है और मुझे ऐसा लगता है कि ये फ्यूचर के लिए बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं। सर ये आपका आप उनको सपोर्ट कर रहे हैं, किस तरह का सपोर्ट है, क्या क्या प्लान है, किस तरह का करेंगे? देखिए ये जो मेरा जो सपोर्ट है उनको, जैसे मेरी गैलरी है JS Art Gallery, आपको पता है, तो वो JS Art Gallery उनको सपोर्ट इसीलिए कर रही है क्योंकि काम अच्छा है सबसे पहले, और ये आगे हमारा जो है प्रोग्राम इसके बाद हमारा सोलो शो रहेगा दुबई में, जो हमने उनसे बात कर ली है, जो अगले 2-3 महीने में हम लोग प्लान कर लेंगे कब हमारा शो हो रहा है, और आगे हम लोग और करते रहेंगे, जितने भी ग्रुप्स होंगे मेरे खुद के उसमें भी वो हमारे साथ सपोर्ट में रहेगी। और मैं चाहूँगा कि कोई भी आर्टिस्ट हो, श्रुति की बात नहीं करूँगी पर मैं सबकी बात करता हूँ कि कोई भी आर्टिस्ट हो उसको सपोर्ट करना मेरा काम है और मैं करते रहूँगा एज अ गैलरी ओनर। देखिए अभी तक मैं ऐसे गिन के तो नहीं बता सकता पर लगभग मेरे पास लगभग 1000 के ऊपर आर्टिस्ट हैं जो मेरे साथ जुड़े हुए, और ये लास्ट 2 साल जो कोरोना की वजह से आपको पता है कि सारा चीज़ बैठा हुआ था, हम लोग ऑनलाइन खेल रहे थे, पर अब हम लोग ऑफलाइन में आए हैं, अब हम लोग लाइव आए हैं और हम दिखाना चाहते हैं कि हम लोग की जो ये गैलरी जो बन रही है, जो बायर्स हैं उनको मैं बोलना चाहूँगा कि आए पेंटिंग को देखे, अप्रिसिएट करें और ख़रीदें, और आर्टिस्ट को भी अप्रिसिएट करें। Thank you. Good morning everyone, I am Shruti Goenka. I am doing my solo show in Nehru Center. This is my first show in Nehru Center, and in this exhibition my 25 paintings are on display. The theme of my painting is Atma Bodh, which means a journey within. Basically, aap apne andar aur apne andar jhaak ke dekhe to aapko sab samajh mein aayega ki aapki gehraiyon mein kya kya chupa hai. मैंने यही चीज़ अपनी पेंटिंग्स के ज़रिए आप तक पहुंचाने की कोशिश करी है। हर एक पेंटिंग एक पॉजिटिविटी का मैसेज देती है, हर एक पेंटिंग आपकी लाइफ पे बेस्ड है कि आप अपनी लाइफ को कैसे ट्रीट करते हैं, और वही आपका आउटकम है। और मेरा शो अभी यहाँ पे 25 अप्रैल तक है। सबसे अनुरोध करूँगी कि अपने परिवार और अपने प्रियजन और अपने दोस्तों को यहाँ लाएँ, और प्लीज़ कृपया इस शो को सक्सेसफुल बनाएँ। थैंक यू। ऑनलाइन की भी सुविधा है, मैं अभी सूरज जी से जुड़ी हूँ जो JS Art Gallery उनकी है, तो उन्होंने मेरा एक आर्टिस्ट प्रोफाइल बनाया है। मेरी सारी पेंटिंग्स आप JS Art Gallery पे जाके उनके प्रोफाइल पे क्लिक करके देख सकते हैं। आप आर्टिस्ट श्रुति गोयनका सर्च करेंगे तो वहाँ पे मेरी विद द प्राइजिंग आपको सारा मेरा वर्क वहाँ पे दिखेगा। प्राइस ऑफ द पेंटिंग तो मेरे को क्या नहीं प्राइस, सिंस इट इज़ माई फर्स्ट शो, सो मेरी कोशिश यही है कि मैं अपना आर्ट हर एक घर की दीवार पे टंगा देखना चाहूँगी, तो इसलिए प्राइजेस बहुत हाई नहीं है। प्लीज़ आइए और देखिए और ख़रीदिए। मैडम आपने कहा कि आप बनारस से जुड़ी हुई हो और बनारस की पेंटिंग यहाँ पर दिख रही है। हाँ, बनारस में और भी कई सारी चीज़ें हैं, तो क्या उस पर भी पेंटिंग बनाएंगी आप? बिल्कुल, मुझे मौका ला, लेकिन मुझे जो बनारस के घाट है वो बहुत मेस्मराइज करते हैं। वहाँ जब आप जाएं, घाटों पे बैठें, घंटों ही आप वहाँ निकाल सकते हैं, वहाँ के साधुओं को देखें, वहाँ के लोगों को देखें, वहाँ की जो पूजा अर्चना होती है उनको देखें, इट्स वेरी मेस्मराइजिंग। मुझे मौका मिला तो मैं और भी कैप्चर करूँगी और भी बनाऊँगी, लेकिन अभी मुझे घाट बहुत वो करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, इसलिए मैंने घाटों की सीन बनाए। अभी पाइपलाइन में इंटरनेशनल शो एज सच नहीं है, लेकिन हाँ मैंने ऑनलाइन इंटरनेशनल शो में काफ़ी पार्टिसिपेट किया है और काफ़ी अच्छा भी रहा। लॉकडाउन के दौरान ऑनलाइन इंटरनेशनल शोज़ में पार्टिसिपेट किया था, और अभी सितंबर में सिमरोज़ा आर्ट गैलरी में मैंने ग्रुप शो में भी पार्ट किया था, दैट वॉज ऑन द इंटरनेशनल लेवल। थैंक यू।